السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد. ذیوقار صدر جلسہ، معزز علماء کرام، حاضرین مجلس اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس پروگرام میں ہم سب جہاں حاضر ہوئے ہیں، سب سے پہلے ہم اللہ تعالیٰ کی اس کو توفیق سمجھیں اور اس کا فضل سمجھیں، اور جتنے بھی حاضر ہیں یہ سب اللہ رب العالمین کے ہاں قابل ذکر ہوں گے انشاءاللہ. میرے معزز حاضرین، آج کے اس مختصر درس میں ہم سب جانتے ہیں یہ کوئی بیان، خطبہ یا پھر تقریر نہیں ہے، یہ سیکھنے سکھانے کا مسئلہ ہے. سینہ بسینہ جب علم سیکھا اور سیکھا جاتا ہے، سکھایا جاتا ہے، تو حقیقی معنی میں علم حاصل ہوتا ہے. آج کل جہاں زمانے میں ٹیکنالوجی اور ترقیات اتنی زیادہ، سیکھنے سکھانے کے مسئلے کو بھی الگ الگ انداز میں، الگ الگ پیرائے میں لے چل رہی ہے، ایسے میں آ کر حصول علم کے آداب یا پھر علم حاصل کرنے کے جو ٹھوس طریقے ہیں، جو زمانے قدیم اور پرانے زمانے سے چلتے آ رہے ہیں، اور میرے اور آپ کے نزدیک اور مسلمانوں کے نزدیک سب سے ٹھوس طریقہ وہی طریقہ ہے علم حاصل کرنے کا، جو پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پیارے ساتھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اپنایا تھا. وہ کیا تھا؟ وہ طریقہ یہی تھا کہ اس کی چھوٹی سی، ادنا سی، ٹوٹی پھوٹی شکل آج ہم اختیار کر بیٹھے ہیں، کہ اسی مسجد نبوی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کو علم شرعی، دینی علم سکھاتے تھے حاضر ہو کر، اور اسی طریقے سے استاذ اور شاگرد کا معاملہ ہوتا تھا، اور اسی طریقے سے سینہ بسینہ علم سیکھا اور سکھایا جاتا تھا، اور اسی کی برکتیں ہیں، اسی کی وسعتیں ہیں، اور اسی کی جو ہے تسلسل ہے کہ آج تک اس علم کو ہم دیکھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، سن رہے ہیں. تو الغرض یہ باتیں مجھے اس لیے بولنی پڑی کیونکہ یہ تمہید میرے موضوع کے متعلق تھی. میں تمہید میں وقت زیادہ نہ گواتے ہوئے سیدھے موضوع پہ آنا چاہتا ہوں. میرے موضوع کے دو مختصر باب ہیں، یا پھر جو ہے دو ٹکڑے ہیں، آپ سمجھیے. سب سے پہلے علم حاصل کرنے کے وہ آداب کیا ہیں، دوسرا علم حاصل کرنے کے بعد علم کی مصیبتیں یا پھر علم کی آفتیں، علم حاصل کر لینے کے بعد کیا پریشانیاں ایک انسان کو، خاص کر ایک مومن بندے کو کیا ہو سکتی ہیں. ان دو باتوں پر میں اپنی بات جو ہے ختم کرتا ہوں. سب سے پہلی بات علم حاصل کرنے کے آداب. بہت مرتبہ ہم نے سنا ہوگا، پڑھا ہوگا کہ علم دین کے معاملے میں کوئی بھی چیز ہم عمل کرنے کے لیے نکلتے ہیں، کوئی بھی کام، تو سب سے پہلے ہمیں معلوم ہوگا کہ وہاں جو ہے نیت کا اخلاص ہونا ضروری ہے. تو علم حاصل کرنا، گرچہ کہ ہم دینی علم حاصل کر رہے ہیں، گرچہ کہ ہم دین کی محبت میں، دین کی تڑپ میں ہم علم حاصل کر رہے ہیں، لیکن وہاں شیطان خلل پیدا کر سکتا ہے.
हमारे नियत में फसाद डालकर खलल पैदा कर सकता है। लिहाजा हर वक्त शैतान से चौकन्ना रहते हुए मुझे और आपको, हम सब को अपने नियत का मुहासबा करते रहना चाहिए। तो लिहाजा इल्म हासिल करने की भी ये नियत होनी चाहिए कि हम खालिसतन लिवजहिल्लाह हम इल्म शरई दीनी इल्म हासिल कर रहे हैं। आपको मालूम होना चाहिए, नसाई की हदीस है, अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने सही करार दिया है, कहा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मन तलब अल इल्म लियुजारिया बिही अल उलमा, कि जिस आदमी ने इल्म को इस नियत से हासिल किया कि वो बड़े बड़े उलमा के साथ बैठकर उनसे मुजादला कर सके, या फिर उनसे इख्तिलाफी मसाइल में उनसे अपनी बराबरी कर सके, या फिर उलमा में अपने आप को जाहिर कर सके, और आगे कहा औली युजारिया औली उमारिया भी सुफहा, या फिर बेवकूफ़ और नादान लोगों के साथ बैठकर बहसो मुबाहसा करने की नीयत उसकी हो। आर्गुमेंट में वो जो है बेवकूफ़ या नादान कम इल्म लोगों के साथ बैठकर अपना वक्त गंवा सके, ये नीयत उसकी हो। या फिर औ यसरिफ़ बिही वुजूह अन्नास इलैही अदखलहुल्लाहु अन्नार। या फिर तीसरी बात कहा कि आखिरी में ये नियत हो सकती है कि लोग उसकी तरफ मुतवज्जे हो जाएं, उसकी तारीफ करें, वगैरह वगैरह। तो ऐसी तीन नियतें रखने वाले के ताल्लुक से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अदखलहुल्लाहु अन्नार, कि आज अल्लाह ताला उसे जहन्नम में दाखिल कर देगा। यह हदीस सही है, गरचे के सनद के एतबार से थोड़ा इख्तिलाफ है, लेकिन आखिर में अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको सही करार दिया है। तो मालूम यह हुआ कि इल्म हासिल करने के मामले में नियत का साफ होना ज़रूरी है। मैं बड़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ता हूँ। दूसरी चीज़ इल्म हासिल करने के लिए जो ज़रूरी है या आदाब में से है वो ये है, दूसरा अदब ये है, दवामुल मुराक़बा, कि आदमी को अल्लाह रब्बुल आलमीन के अल्लाह रब्बुल आलमीन का हर हालत में तकवा इख्तियार करते रहना चाहिए। जब तक आदमी के लिए तकवा नहीं रह जब तक आदमी के अंदर तालिबे इल्म के अंदर तकवा नहीं रहेगा, ये आज रहेगा कल नहीं रहेगा, कल रहेगा परसों नहीं रहेगा, तो उस वक्त उसके लिए भी दीनी इल्म हासिल करना, शरीई इल्म हासिल करना मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि जो है ये दीन और ये दीनी इल्म ऐसी चीज़ है, खौफ और रजा का मसला आता है, और इनफरादी ज़िंदगी और इज्तिमाई ज़िंदगी का मसला आता है। हर हालत में अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करना ज़रूरी है, क्योंकि जो ये दो चीज़ें ऐसी हैं कि गोया जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम और आप की आजमाइश के लिए रखा है। अल्लाह ताला ने ख़ुद कहा वत्तकुल्लाह वयुअल्लिमुकुमुल्लाह, कि तुम अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार कर लो, अल्लाह ताला खुद ब खुद तुम्हें इल्म सिखा देगा। इल्म सीखने के लिए तकवा जो है गोया यहाँ शर्त रखी जा रही है। इसी तरीके से इल्म हासिल करने का तीसरा अदब ये भी है कि हम किसी उस्ताद से ही इल्म हासिल करें, ख़ासकर दीनी इल्म और शरीई इल्म। किसी उस्ताद से इल्म हासिल करना बेहद लाजिम है, और उसमें भी मुस्तनद और रासिख आलिम से इल्म हासिल करना बेहद ज़रूरी है। वरना मुस्तशरिकीन की जानिब से, या फिर आजकल के ज़माने में इतने फ़िरक़े मौजूद हैं, इतनी फ़िक्रें मौजूद हैं, इतनी तंज़ीमें मौजूद हैं, इतने किताबें मौजूद हैं, कि अगर हम बग़ैर उस्ताद के या बग़ैर आलिम के अगर हम इल्म हासिल करने के लिए निकलते हैं तो गुमराही के लिए इतने दरवाज़े खुले हैं कि आप मत पूछिए। और इसी तरीके से हम किस से इल्म हासिल कर रहे हैं, एक तो उस्ताद के बग़ैर इल्म हासिल नहीं करना चाहिए, और दूसरी ये बात है कि उस्ताद में भी आलिम में भी वो मुस्तनद हो, रासिख हो। अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया इन्न हादल इल्म दीनुन, ये इल्म जो है दीन है, यानी दीन का मसला है, दीन का इल्म है। फंदुरु अम्मन तअखुदून दीनकुम,
लिहाजा इल्म हासिल करने से पहले ये देख लिया करो, थोड़ा ठहर जाओ, थोड़ी तहकीक कर लो कि किससे हासिल कर रहे हो, उसका शजरा क्या है, उसके असातिज़ा कौन है, उसकी फ़िक्र क्या है, उसका मनहज क्या है, वगैरह वगैरह जो है हम तहकीक कर लें। इस तहकीक से पहले, इस तहकीक के बिना इल्म हासिल करने के लिए अगर जाते हैं तो आज जैसा कि मैंने तमहीद में इशारा किया कि टेक्नोलॉजी का, इंटरनेट का, सोशल मीडिया का ज़माना है। आज हम ये कहते हैं कि किसी एक आदमी की तकरीर किसी एक मौजू में, मिसाल के तौर पर अखलाक के मौजू में हमको उसकी तकरीर अच्छी लग जाती है तो हम उसको देखने लग जाते हैं, और जब टोका जाता है, रोका जाता है कि फ़लाँ इस आदमी की तकरीर मत सुना करें, तो जवाब क्या मिलता है, ये मिलता है कि इस वीडियो में तो कोई वो बात गलत नहीं कह रहे हैं, ये वीडियो तो उनका सही है, अलबत्ता उनकी फ़िक्र, उनकी तंजीम, उनकी सोच, उनका मनहज गलत हो सकता है। गलत, हम उनका वीडियो आज एक देखेंगे, कल दूसरा देखेंगे, देखते देखते वो कब अपनी फ़िक्र अपने बातों में, हमारे जहनों में डाल देंगे, हमें उसका एहसास तक नहीं होगा। लिहाजा इब्ने सीरीन रहमतुल्लाहि अलैह का ये सबसे बड़ा प्यारा उसूल उन्होंने देकर गया कि इल्म किस से हासिल कर रहे हो, इसकी तहकीक कर लिया करो। अलगर्ज बातें मैं बड़ी तेज़ी के साथ जा रहा हूँ, एक मेरे मौजू का एक जो है एक हिस्सा ख़त्म होकर मैं दूसरे हिस्से में आना चाहता हूँ, वो यही है कि आफतुल इल्म। आपको मालूम होगा कि हर चीज़ की आफत होती है, आफत से मुराद मुसीबत, परेशानी। सोचने वाला ये सोच सकता है कि दीनी इल्म हासिल करने के बाद क्या आफत हो सकती है, ये तो खैर ही खैर है, ये तो अच्छी चीज़ ही अच्छी चीज़ है, इसमें भलाई ही भलाई है। नहीं, उलमाए किराम ने इसके दसियों आफतें, दसियों तहकीक, दसियों इसके मुसीबतें बतलाई हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो है वो यही है, जिस तरीके से हमें आदाब में सबसे पहली चीज़ इखलास आई, उसी तरीके से आफत में सबसे पहली चीज़ इखलास का ज़िद रिया है। आदमी अगर रियाकारी के लिए इल्म हासिल करने लग जाता है तो उसका इल्म हेच है, उसका इल्म बेकार है, क्योंकि वो जो इल्म हासिल कर रहा है वो ख़ुद भी एक अमल है जो अल्लाह ताला के लिए उसको करना है। लिहाजा अल्लाह ताला के नज़दीक उसका इल्म हासिल करना काबिल कबूल नहीं होगा। और दूसरी चीज़ अलमासी, यानी गुनाहों से उसको बचना चाहिए, गुनाहों से एक तालिब इल्म को बचना चाहिए। जब ही उसको जो है इल्म हासिल होगा और हासिल होने के बाद उसके सीने में बाकी रहेगा। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का बड़ा मशहूर अरबी मिसरा अरबी शेर है, बहुत मरतबा हम सब ने सुना होगा, वो कहते हैं शकवतु इला वकी इंसु अहिफ़्ज़ी, मैंने अपने उस्ताद इमाम वकी से इस बात की शिकायत की कि मेरा हाफिज़ा कमज़ोर पड़ रहा है, मैं जो चीज़ याद करता हूँ वो मुझे याद नहीं रहती है। फ़ारशदनी इला तर्किल मासी, उन्होंने मुझे ये नसीहत की कि आप गुनाहों को छोड़ दें। وَأَخْبَرَنِي بِأَنَّ الْعِلْمَ نُورٌ, और उन्होंने एक जायद बात मुझे ये बात बताई कि ये जो इल्म आप हासिल कर रहे हैं ये दुनियावी ऐसा ही आम जानकारी, जनरल नॉलेज वाला दीन इल्म नहीं है, बल्कि ये अल्लाह ताला का नूर है, ये एक रोशनी है। وَنُورُ اللَّهِ لَا يُهْدَى لِعَاصِي, और अल्लाह ताला का नूर, अल्लाह ताला की ये रोशनी किसी आसी या किसी गुनहगार के लिए जो है वदियत नहीं होता है, हासिल नहीं है उसके लिए, अल्लाह ताला उसे इल्म उसे मुहैया नहीं करता है। इसी तरीके से तीसरी आफत यह है अलअजब अलउजब तकब्बुर, कि आदमी इल्म हासिल करते करते एक मेयार तक, एक स्टेज तक पहुंच जाता है। सबसे पहले तो शैतान ये कोशिश करता है कि शुरुआत में रियाकारी दाखिल करे, शुरुआत में रियाकारी दाखिल करे, उसके बाद गुनाहों में उसको शामिल करें। इन दो चीज़ों से भी अगर वो बच जाता है तो ये तीसरा हमला शैतान का तालिब इल्म के लिए ये होता है कि उसको अपने आप में जो है खुद पसंदी में उसको डाल दे, तकब्बुर में उसको जो है तकब्बुर का उसको शिकार कर दे। आपको मालूम होना चाहिए जितने भी हजरात रुकिया शरिया का मसला हल करते हैं और जिन्नों का सहारा लेते हैं,
एक बहुत बड़ी तहकीक ये है कि वो अपने आप के तकबर में, उजब में, एजाब जिसे अरबी जबान में एक बहुत अच्छा लफ्ज है कि एजाब में वो जो है उसके शिकार हो जाते हैं। अपने अलावा उनको कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती, अपने अलावा किसी का कौल, किसी का इल्म उनको पसंद नहीं आता है। तो लिहाजा वही मामला है, ये इल्म की आफत है। इल्म हासिल करते करते शैतान एक वक्त आलिम को या तलबतुल इल्म को इस स्टेज पे लाकर खड़ा कर देता है कि वह अपनी खुद पसंदी का शिकार हो जाता है। वो किसी सामने वाले तालिब इल्म को, सामने वाले आलिम को पसंद नहीं करता है। ये सबसे बड़ी आफत है। और यही मामला किसके साथ हुआ, किसके साथ हुआ? इबलीस के साथ हुआ। وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ। तो अलगर्ज इबलीस ने इसीलिए जो है सजदा करने से इनकार किया कि वो एजाब का शिकार हो गया, तकबर का शिकार हो गया। और इसी तरीके से चौथी चीज़ जो है हसद है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मुत्तफ़क़ुन अलैह की हदीस है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आम हदीस, आम जो है नसीहत की मुसलमानों के लिए कि ला तबाग़दु वला तहासदु। तो ये तलबतुल इल्म के लिए भी ये जो है ये हदीस फिट होती है कि अगर हसद का मामला आ जाए तो इल्म सीखने सिखाने का मसला जाकर अना का, और जो है इसी तरीके से ये दूसरे फितरी जज्बात का जिसे औसाफ ज़मीमा कहा जाता है, इन सारे औसाफ का आदमी एक तालिब इल्म जब शिकार हो जाता है तो वह इल्म सीखने से ज़्यादा इन अपने फितरी जज्बात का शिकार होकर वो जो है इल्म हासिल कर नहीं पाता। आखिरी चीज़ में बताकर बात अपनी ख़त्म करता हूँ, वो ये है कि हज़रत इबन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, इन्न लिकुल्ली शैइन आफ़तुन वआफ़तुल इल्म अन्निस्यान, कि हर चीज़ की एक मुसीबत, हर चीज़ की एक आफत होती है, और इल्म की आफत यह है कि निस्यान, यानी भूलना। तो ये जो है हम और आप के लिए एक मुख्तसर सी एक चंद नुकात है जिस पर हम गौर व खौज करते हुए हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस इल्म को, अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस दीनी इल्म को जो है हम हासिल कर सकते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हम सबको बोलने और सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हम में से यहाँ जो कुछ हमने कहा उसमें से जो भी अगर सही है तो वह अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से है, अगर उसमें थोड़ी भी गलती हुई अल्फाज की, किसी भी चीज़ की, तो वो हमारे अपने ज़ाती और शैतान की तरफ से है। वा आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।